हाय फ्रेंड्स, मैं शिखा श्रीवास्तव स्वागत करती हूँ आपका अपने किचन में। आज मैं बनाने जा रही हूँ लहसुन की चटनी, जो कि बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं चटनी को। लहसुन की चटनी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया है सूखा वाला धनिया 2 छोटे चम्मच। 1 छोटा चम्मच डालूँगी मैं नमक, बाकी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा हरा धनिया लिया है जिसको कि धो के काट लिया। 1 टमाटर लिया है बड़ा और इसको मैंने ऐसे टुकड़ों में काट लिया है। और 1 छोटा चम्मच मैं डालूँगी देसी घी, ये चटनी को फ्राई करने के लिए। एक ये मोटी वाली मैंने हरी मिर्च ली है और ये तीखी नहीं होती है, और इसको ऐसे मीडियम साइज़ के टुकड़ों में काट लिया मैंने। 1 पूरा लहसुन लिया था जिसको कि छील लिया है। 2 सूखी लाल मिर्च। सबसे पहले मिक्सी के पॉट में मैं ये डाल देती हूँ टमाटर के बाद साबुत धनिया डाल दिया और ये लहसुन, और अब मैं इसको पीस लूँगी। अभी आधी चीज़ें डाली हैं, आधी बची हैं, तो मैं इसको पीस लेती हूँ। तो देखिए टमाटर और धनिया डालने के बाद ये ऐसा पेस्ट हो गया है। तो अब मैं इसमें डाल देती हूँ बाकी की चीज़ें। नमक डाल देती हूँ, सूखी वाली लाल मिर्च, हरी मिर्च और ये धनिया। सब चीज़ों को डाल के अच्छे से पीस लूँगी मैं इसको। तो देखिए हमारी चटनी ये बनके तैयार हो गई है और अब हम इसको छौंकेंगे। देखिए पैन को हमने गरम कर लिया है और मैं इसमें डाल देती हूँ 1 छोटा चम्मच देसी घी। घी डालने के बाद मैं इसमें डाल देती हूँ ये चटनी। गैस को मीडियम करके 1 मिनट तक बस इसको हल्का सा ऐसे चलाएंगे। और बहुत ही अच्छी इसमें खुशबू आ रही है चटनी में लहसुन की। तो देखिए 1 मिनट हो गया, चटनी हमारी अच्छे से भुन गई है। गैस को ऑफ कर देते हैं और चटनी जब थोड़ी ठंडी हो जाएगी तो हम इसको सर्व करेंगे। तो देखिए लहसुन की एकदम चटपटी चटनी बनके बिल्कुल तैयार है। इसको बहुत ही आसानी से घर में बना लेते हैं, 5 मिनट में बन जाती है। और ऐसे ही नई नई रेसिपीज़ देखते रहने के लिए प्लीज़ हमें सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।